Hello guys, welcome back. Today is 25th of February 2024 and again we are sitting at ROF Ambliss 78 site. So here we can see the construction update. So this is Tower 1. The construction for ground floor has just started, and this is Tower 2, and then we have 3, 4, 5 and 7 there. तो कंस्ट्रक्शन पूरी जा रही है, ये देखिए पूरी लेबर खड़ी है। यहाँ पे ग्राउंड फ्लोर की सैनिटरी पड़ गई है, ठीक है। टावर 1, ये टावर 2, ये देखिए ये टावर 3 है, ये टावर 4 है। इसमें कितने बन चुके हैं ग्राउंड? 1 2 3 4, 5th का लैंडर पड़ रहा है, ठीक है। इसके पीछे 5th है, 4th 5th एक साथ है, ठीक है। और वो आपको सामने 7th दिख रहा है। 1st 2nd 3rd 4th 5th है अगेन। तो ये देखिए ये लेबर पूरी खड़ी है। साइड हो जाओ थोड़ा। काम पूरा फुल स्पीड में चालू है।